हरिद्वार में हुई तेज हवाओं के साथ कई इलाकों में बारिश, जिससे यातायात प्रभावित हुआ है। इसके चलते कई क्षेत्र अंधेरे में डूब गए। सड़कों पर यातायात थम गया। इसके साथ ही हरिद्वार के कई क्षेत्रों की बिजली गुल हो गई। तेज तूफान और बारिश के कारण लोगों को जहां गर्मी से राहत तो मिली है, वहीं किसानों के चेहरे मुरझा गए। किसानों की चिंता भी बारिश ने बढ़ा दी है। तेज तूफान और बारिश के चलते गेहूं की फसल को काफी नुकसान होने का अनुमान लगाया जा रहा है।